सकते हो आप यहाँ पे हमारा सुंदर नज़ारा। ये हमारा रेलवे स्टेशन है और अभी हमारी ट्रेन इस पटरी पे आएगी। हे गाइस, वेलकम बैक टू आप सभी। आई होप बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, फिट फैट होंगे। तो घूमने जा रहे हैं टॉय ट्रेन में। तो टॉय ट्रेन में आपके साथ हम आपको भी रूबरू कराएंगे और पूरा यहाँ पर करवाएंगे आपको पूरी। ये जो पटरी दिख रही है आपको, ये छोटी पटरी है जो टॉय ट्रेन हमारी ट्रेन जाती है। तो हम आपको सब कुछ बताएंगे कि हम कहाँ जा रहे हैं, कैसे जाएंगे, क्या क्या करेंगे, फिर आपको बताएंगे, ठीक है। तो उससे पहले हमारे साथ चैनल के साथ आपको बने रहना चाहिए। और देख सकते हो बारिश हमारे चैनल के साथ बनी रहिएगा। और अभी यहाँ से ट्रेन जाएगी, आपको दिखाएंगे, या मे बी क्रॉस भी हो सकता है। तो आप हमारे चैनल के साथ बिल्कुल जरूर बनिएगा। चैनल वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और वीडियो ब्लॉग बहुत ज़्यादा मस्त होने वाला है, तो प्लीज़ बीच में स्किप कोई मत करना कि मस्त होने वाला, आप देख सकते हो। और अभी हमारी ट्रेन इस पटरी पे आएगी, इस पटरी पे हमारी ट्रेन आएगी और दूसरी वाली साइड को, लेकिन इस पे हमारी ट्रेन आएगी। आप देख सकते हो ये पटरी पे जो छोटी छोटी पटरी होती है, इस वाली पटरी पे हमारी ट्रेन आएगी। और दूसरी साइड से अगर क्रॉसिंग हुआ इधर, तो क्रॉसिंग वाला आएगा इधर, देख सकते हो हमारे पीछे। बाकी ये तो आपको दिखाया है मैंने, ये देखो। अभी हमारी जो ट्रेन है वो इस पटरी से आएगी। और यहाँ पे अभी टिकट लेने का टाइम नहीं हुआ है हमारा, तो अभी हम टिकट लेंगे। और पास में ये रोड ऐसे जा रहा है, ऐसे करके ये रोड जा रहा है और यहाँ से ट्रेन आएगी। तो चल पीछे चल। ये खाली ये तो बंद कित्या, एक बंद कित्या खोल ला सी ओ अगे चल अगे। पिछले च बैठी, पिछले मित्तू चली ओ तू चल पाए। हेलो गाइस, आइए। हेलो गाइस, ट्रेन चल पड़ी है। आपको दिखाते हैं बाहर का व्यू, आपको दिखाते हैं बाहर का व्यू। बड़ी गाड़ी उड़ता रखती है।
देख सकते हो इधर कितना अच्छा है और नीचे देखिए खड़े। हेलो गाइस, हम यहाँ पे मजे ले रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है हमें। अभी देखते हैं आगे आगे और भी मज़ा आएगा। ये टॉय ट्रेन की राइडिंग। गाइस अभी मैं थोड़ा बैठ गया यहाँ पे। पंखे लगे हुए हैं।